عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما ربنا يسر ولا تعسر وتمم بالخير. احباب گرامی بزرگان دین نوجوانان قوم و ملت پیارے بچوں اور خواتین ملت اسلامی اللہ جل شانہ سبحانہ تعالی تابع مایا فضل و کرم احسان و عنایت مہربانی ہے تو اس رب الودود رب العالمین احکم الحاکمین ارحم الراحمین مولا کریم ہے ہم سب کو ایمان اور اسلام کی حالت میں آج تک زندہ تابندہ صحیح سلامت رکھا. ہر طرح کی ضروریات پوری کی ہر طرح کی نعمتوں سے ہمیں سرفراز فرمایا اور ان تمام نعمتوں میں نعمت ہدایت نعمت اسلام کے ساتھ ساتھ صحت و عافیت بھی عطا فرمائی. اسی لیے ہر قسم کی حمد ثنا شکر عبادات تحمید تقدیس تسبیح اور تکبیر خاص ہے اللہ کے لیے. فللہ الحمد ولہ الشکر سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. درود و سلام کے حقیقی مستحق ہے نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہیں رب العزت نے رحمت کائنات بنا کر کے مبعوث فرمایا.
हमें हर वो बातें बतलाई जो बातें जो अमल हमें जन्नत में दाखिल कराए, हर वो बातें बतलाई, हर उन खबासतों से आगाह किया जिन मकरूहात में बढ़ करके, जिन खबासतों में बढ़ करके आप अपने ईमान को खो बैठते हैं, खो सकते हैं या जहन्नम में जा सकते हैं। इसीलिए हकीकी दुरूद व सलाम के मुस्तहिक हैं اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان دین نوجوانان قوم ملت دار بچو آپ نے ہماری گفتگو کا جو موضوع ہے وہ سماعت فرما لیا ہے کہ کیا ہے بہت اچھا ہے بہت دلچسپ ہے اور وقت کی ضرورت بھی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہمارے دلوں میں کیسے پیدا ہو۔ ہمارے پاس دلیلوں کی کمی نہیں ہے الحمدللہ، چونکہ ہم قرآن و سنت کو ماننے والے ہیں، لیکن آج بات ہم زیادہ سمجھنے کی کوشش کریں گے، لوجیکلی لوجک سے سمجھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ علماء لوگ جو ہے بیان کرتے ہیں صرف قرآن و حدیث، تو ٹھیٹھ قرآن و حدیث ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے، لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی، لاجک سمجھ میں آتی لوگوں کو۔ تو چلیے تھوڑے سے لاجک کی طرف چل کر کے بات کریں گے تاکہ بات پوری طرح سے سمجھ میں آئے اور ہم کوشش کریں گے کیا ہے۔ اللہ جل شانہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں حق سچ صحیح کہنے اور اسی طرح سے صحیح صحیح سننے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور کما حق تو جیسا کہ اس کا حق ہے سننے کے بعد ہم گنہگاروں کو نا اہلوں کو عمل کی بھی توفیق دے۔ آمین تقبل یا رب العالمین۔ اللہ رسول کی محبت ہمارا ایمان ہی ہے، اللہ رسول کی محبت ہمارا ایمان ہے۔ اللہ رسول کی محبت نہیں ہے تو ہمارے پاس اسلام ہی نہیں، دین ہی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے پہلا سوال یہ آتا ہے کہ محبت کیسے پیدا ہوگی، چونکہ ہمارا موضوع یہی ہے، تو محبت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ تقریباً ہم سب یہ جانتے ہیں محبت کیسے پیدا ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو دور دراز کے مقام سے آتے ہیں، پہلے بابو لو گیم جا کے گھر میں کھیلنا، اوئے گیم گھر میں کھیلو بیٹا، یہاں گیم نہیں کھیلنے کا ہے، محبت کرنا سیکھو، سمجھ رہے ہو؟ ہم محبت کرنا سکھائیں گے یہاں پر، گیم سے محبت کیا تو تمہارا دماغ گیم ہو جائے گا، سمجھے؟ ہمارے بچوں کو بھی بتانا ہے کہ مجلس میں کس طرح دماغ کو حاضر کر کے بیٹھنا ہے، کہا یہاں ٹک ٹاک چلتے رہے گا تو پھر وہ سننے سے محروم رہ جائے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بچے ہماری باتوں پر توجہ نہیں دیتے، بہت دیتے ہیں، مگر ہم دلاتے نہیں ہیں، توجہ دلانا ضروری ہے۔ اب سوچتے ہیں کہ چلے تو ابھی چلے گا، اور دو سال چار سال بعد تو سمجھے گی، خواب سمجھے گا، تب تو اس کی عقل جوان ہو جائے گی، اور جس چیز کے پیچھے وہ پڑا تھا اب اسے حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، تب جو ہے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا، تب ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کیسے ہم رونا روتے ہیں، ہم میں سے تقریباً 90% لوگ بلکہ اس سے بھی زیادہ کہیں کہ رونا یہی روتے ہیں کہ ہمارے بچے ہاتھ سے نکل گئے، اور صاحب ہاتھ سے نکل گئے تو مر صاحب کیا کریں گے، ہاتھ سے باندھ کے رکھو، جب باندھنا تھا تب تم نے باندھے نہیں، اب کہہ رہے ہو کہ ہاتھ سے نکل گئے، یقیناً نکلے گی، کوئی نہیں روک سکتا ہے۔ تو جب کے جب جب دیکھے تو من رآ منکم منکرن فلیغیر بیدیہ، جب بھی دیکھے تب بھی روک دے، جب دیکھے تب روکے کہ بھائی تم نے ایسا کر دیا، کہ کیوں کیا، کس لیے، مت کرو ایسا، پہلی فرصت میں دیکھتے ہی روکتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب بہت ایڈوانس بنتے ہیں، فوراً ٹوک دیتے ہیں، تو
टोक देते तुम्हारे लिए, हमारा उसमें क्या फायदा हो रहा है, समझे? तो मोहब्बत कैसे पैदा होती है? दूर दराज के मकाम से एक अजनबी आता है, एक अजनबी आता है, हम में से हर एक की जिंदगी में आया होगा कोई ना कोई, या कहीं का भी रहे उससे मतलब नहीं है, हम में से तो हर कोई ना कोई, हर कसो नाकस किसी ना किसी से मोहब्बत क्या होगा, प्यार क्या होगा, है कि नहीं जनाब? अरे शर्मा का है, बोलो यार, बेधड़क बोलो, हम फंसाएंगे नहीं, निकाल देंगे कड़े से इंशाल्लाह, मोहब्बत किए होंगे, किए होंगे। तो सवाल ये है कि क्या मोहब्बत यकायक नजर पड़ते ही एक ही नजर में इश्क हो गया? ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल ऐसा नहीं होता है कि यकायक नजर पड़ते ही बस अपना दिल हार गया, फिदा हो गया, उसको दे दिया, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। उसकी प्रक्रियाएं हैं, प्रोसेस है उसका, स्टेप्स हैं उसके। जब हम पहली दफा किसी से मिलते हैं तो सलाम कलाम होता है, अगर सलाम कलाम के काबिल नहीं है, यानी अगर वो मुसलमान नहीं है, क्योंकि हमारी बेला मोहब्बत तो उनसे भी हो जाती है जिनका हमारा दीन से कोई ताल्लुक नहीं, तो बेला मोहब्बत वानी होनी चाहिए, मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रसूल के लिए। तो मोहब्बत कैसे होती है? मोहब्बत एक आदमी से जब मुलाकात होती है, पहली मुलाकात में जब सलाम कलाम के बाद वो कुछ खैर खैरियत मालूम करते हैं, फिर कुछ जो है अच्छी और खूबसूरत बातें करते हैं, तो उससे मुतासिर होता है, इंप्रेस होता है कि भाई बंदा अच्छा दिख रहा है, बंदा अच्छा दिख रहा है, इनका अखलाक कैरेक्टर अच्छा है, इनका बोल अच्छा है, वो उसके उस चरित्र से प्रभावित होता है, उस कैरेक्टर से मुतासिर होता है, इंप्रेस होता है, उनके चार अच्छे बोल से वो उससे खुश होता है। जब खुश होता है तो वो चाहता है कि दो चार बात और करें, है ना? जिससे खुश होता है, जिससे दिल लग जाता है, उससे चार बात और बढ़ा के करना चाहता है। और जब पूरा प्यार हो जाता है तो दिल करता है कि वो एक बात करे और मैं दस बात उस पर करूं, है ना? जब किसी से पूरा प्यार हो जाता है तो जब वो एक बात करे तो ऐसा लगता है कि हम दस बात करें। ये लॉजिकली भी हम समझ सकते हैं इस बात को, जो हमारे जिंदगी में रोजमर्रा के दिन में गुजरते अय्याम में हम एक दूसरे से करते हैं, मगर कुरान में भी ये बात बयान की गई है कि जब किसी से मोहब्बत हो जाती है, अपने महबूब से जब कोई बात करता है तो महबूब से बात करते हुए ऐसा लगता है कि वो एक बात करे उस पर मैं चार बातें करूं। सूरह ताहा अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने महबूब से मुलाकात की, यानी बात किया, अल्लाह ताला ने कहा वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, अल्लाह ताला ने इतनी बात पूछी, वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? आपको मालूम है ना मूसा अलैहिस्सलाम जो कोहे तूर पर गए थे, जहां पर अल्लाह ताला से कलाम हुआ था, उसी कलाम के बाद मूसा कलीमुल्लाह हो गए। यमीन कहा मूसा, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? जिसके तलाश में थे वो मिल गए, अगर समानों बाद मुद्दतों बाद कोई ऐसा मिले तुम्हें जिससे तुम्हें भरपूर मोहब्बत हो, या जिसकी जुस्तुजू में, जिसके तलाश में तुम रहे,
कैसा लगेगा? लगेगा कि उसके अंदर में दाखिल हो जाऊं, दिल निकाल के रख दूं, क्या बोलूं कि वो खुश हो जाए, क्या बोलूं कि वो खुश हो जाए। अल्लाह ने पूछा वमा तिल्का बियमीनिका या मूसा, ऐ मूसा तुम्हारे हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम भी बरसों से इंतजार में थे कि कब मेरे महबूब से मौका मिले, हम भी चौका मारेंगे, यहां मौका मिला मार दिया पूरा। एक बात पूछी का कौल ही आसाय तो अलीहा व अहुशबिहा अला मनमी व लिया फीहा मारिब उखरा, पूरे लगातार बड़बड़ बड़बड़ बड़ शुरू हो गए मूसा अलैहिस्सलाम, एकदम एक सांस में लगा दिए गारी। एक बात पूछी, कह दिया, पूरे बात पढ़ा दिए, पूरा किस्सा सुना दिया, पूरी बात रख दी कि चलो मौका मिला है अब भी चौका मार देते हैं। ताका नहीं आसा या तवक्कु अलैहि व उश पूरा गिनाया के अल्लाह ये देखो ये मेरे हाथ में लाठी है, मैं इसमें टेक लगाता हूं, इसे बकरियों के पत्ते झाड़ झाड़ कर खिलाता हूं, पूरा सुना दिया और दूसरे दूसरे काम भी करता हूं। अच्छा ऐसा होता है, ऐसा होता है, जब मोहब्बत हो जाए तो आदमी एकदम पूरा बात करने की कोशिश करता है, रुकने नहीं देता है। हर एक को इस बात का तजुर्बा होगा और शादीशुदा लोग तो और ज्यादा जानते हैं, है ना। अल्लाह ताला हमारी मोहब्बतों में बरकत डाले, खवासतों से बचाए। तो मैं ये बता रहा था कि जब किसी से मुलाकात होती है तो आन के आन रखते वाहिद में उससे प्यार नहीं हो जाता, उससे मोहब्बत नहीं होती है, बल्कि उनकी बातों से वो मानूस होता है, मुतासिर होता है, प्रभावित होता है, उसके किरदार से जब वो खुश होता है तो अपनी बात को मजीद बढ़ाता है और फिर बार बार उससे बात करने की कोशिश करता है, बार बार उससे कलाम करने की कोशिश करता है, बार बार उससे मुलाकात की कोशिश करता है, क्यों मिलते रहे उससे, मिलते रहे, धीरे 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 उससे मोहब्बत हो जाती, दोस्ती हो जाती और फिर आना जाना और खूब कुर्बत हो जाती है, रिश्ता मजबूत हो जाता है। फिर कुछ लोग ऐसे भी जिनसे हम मोहब्बत करते हैं मगर उनसे हम मुलाकात नहीं कर पाते हैं, है कि नहीं? ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनसे हम मोहब्बत करते हैं मगर उनसे हमारी मुलाकात नहीं है। तो ये बात ज्यादा उन लोगों से पूछ लीजिए, हमारे नौजवान तबके से जो खास तौर से फिल्मी दुनिया से चिपके हुए रहते हैं, उन लोगों से पूछ लीजिए जिनके स्टाइल्स, अंदाज, अतवार, जिनके किरदार को अपनी जिंदगी में उतारने की कोशिश करते हैं। अगर कहीं ये मालूम हो जाए कि कोई फिल्मी अदाकार फलाने जगह पर आ रहा है तो घोड़ा हाथी बेचकर जाएगा, हाथ पैर तोड़ के चलेगा, फिर भी जाएगा, क्यों? मुलाकात उनसे है नहीं, बात करेगा नहीं, मगर उससे मोहब्बत है। क्यों मोहब्बत है? वजह क्या है, सबब क्या है? उनके किरदार और उनके डायलॉग्स, उनकी बातें, उनकी अदाकारियां इनके दिल में घर कर चुकी है। वही अहले ईमान कुछ ऐसे हैं कि बहुत सारे ऐसे मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, उलमाए दीन, फुकहा और बहुत सारे ऐसे बुजुर्गवार, बहुत सारे ऐसे और बाज सुहाद किस्म के लोग हैं जिनसे हमारी मुलाकात नहीं है मगर हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनसे हम प्यार करते हैं, उनकी मोहब्बत अपने सीनों में पालते हैं। क्यों? वजह क्या है, सबब क्या है, रीजन क्या है? रीजन ये है कि वो अल्लाह का महबूब और चहेता बंदा है, अल्लाह ने उन्हें अपने दीन की खिदमत के लिए चुन लिया है, अल्लाह ने अपने दीन की खिदमत के लिए उसे मुंतखब कर लिया है, कुरान और सुन्नत की खिदमत के लिए, दावत और तबलीग के लिए उसे मुंतखब कर लिया है, इसी वजह से हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनको देखते हैं, उनके वीडियोस, ऑडियोस और उनके गुफ्तगू, उनकी तकारीर, उनकी किताबें पढ़ते हैं तो हमें उनसे मोहब्बत हो जाती है। इस तरीके से हम मोहब्बत करते हैं।
मोहब्बत इस अंदाज में हम करते हैं, यानी जब रब्त इंसान का बढ़ जाता है, ताल्लुक बढ़ जाता है, और मोहब्बत है उसी चीज का नाम कि जब रब्त और ताल्लुक की इंतहा हो जाए, एक इंसान से खूब ताल्लुक हो जाए, रब्त पूरा मजबूत हो जाए, जब्त मजबूत हो जाए, तो उसी का नाम मोहब्बत है। अब आप बताइए, कोई खड़ूस आदमी होगा, कोई खड़ूस आदमी होगा, खड़ूस जो हम आम जबान में कहते हैं, बदअखलाक होगा, बदकिरदार होगा, बस जबान होगा, कोई बार बार उससे मिलने की आरजू करेगा? नहीं करेगा, कोई भी बार बार उससे मिलने की आरजू नहीं करेगा। बल्कि अगर पक्का नमाजी भी है, एकदम ताज्जुद भी नहीं छोड़ता है, वो ताज्जुद के भी पाबंद है, मगर बद जबान है, बद अखलाक है, लोग उससे कतराएंगे, लोग उससे कतराएंगे, और लोगों का कतराना यही उनकी बदबख्ती की एक बड़ी दलील है, यह भी याद रखो। बाज दफा हम समझते हैं कि हमारी नमाजें हमारे लिए काफी है, वो केमिकल वेमिकल होगा कहीं पर, उससे हाथ धुलिए और रख दीजिए हाथ को कहीं बाजू, वो ही नमाजों का पाबंद है, अपने आप को मुतशर्री कहता है, मगर उसकी जबान सही नहीं है, उसका अखलाक सही नहीं, उसका किरदार सही नहीं, लोग उससे कतराते हैं। उमूमी तौर पर लोगों का, मोमिनों का कतराना यह उसकी हिरमा नसीबी और बदबख्ती की दलील है, और उमूमी तौर पर, मुतलक तौर पर लोगों का किसी आबिद जाहिद आलिम से मोहब्बत करना यह उसके लिए बशारत है, जैसा कि हदीसे मुबारका में भी आई हुई है। तो मोहब्बत इस अंदाज में हम करते हैं, जब किसी से ताल्लुक बहुत ज्यादा हो जाए तो उसी चीज का नाम मोहब्बत है। बद अखलाक, बदगुमाश, बद किरदार, बदतमीज लोगों से हम मिलना पसंद नहीं करते, उससे कतराते हैं। वही अच्छे अखलाक का मालिक है, अच्छा किरदार वाला है, तो हम उससे मिलते हैं, उससे मोहब्बत करते हैं, उनसे बातें करते हैं, उनसे सलाम कलाम करने के जो है वो सही होते हैं, मुश्ताक होते हैं, मतलब है कि चाहते हैं कि भाई फलां से मिले, फलां से सलाम कलाम करें, दुआ खैर खैरियत मालूम करें, एक ही लोगों से। ये हमारी जिंदगी में होने वाले मामलात हैं। आप जिससे नफरत करते हैं, किसी से नफरत करते हैं, तो किस वजह से करते हैं? या तो उसकी बदजबानी की वजह से, उसकी बदकिरदारी की वजह से, या कोई और बुरी वजह, बुरा सबब होगा। हाँ, अगर कोई किसी ऐसी वजह से, ऐसी चीज की वजह से वो किसी से नफरत करता है जो शरीयत में, यानी शरीयत के खिलाफ नहीं है, तो फिर वो उसकी बदबख्ती है। किसी अच्छे आदमी से, किसी आबिद से, जाहिद से, आलिम से, नेकोकार से, मुत्तकी से, परहेजगार से अगर कोई नफरत करता है, तो फिर ये उसकी महरूमी है, उसकी महरूमी है। तो हमने, मैं समझता हूं कि ये लॉजिक वाली बात हमको समझ में आ गई होगी, क्योंकि हमें तो सब समझ में आती है, हम पहले बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, तो हमें तो समझ में आती है, असल हमें समझना है और हमारे बच्चों को भी समझाना है। हम यही नहीं कहते हमारा दौर खत्म हो गया, दौर आपका खत्म नहीं हुआ है, आपका दौर हमेशा शुरू होता है, हर रोज आपका दौर शुरू होता है, हर रोज। इसलिए आप हर रोज कैसे बनते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड है, ये आपके ऊपर मुनासिब है, आप रोजाना कैसे बनते हैं। तो इस तरीके से ताल्लुक हमारा कायम होता है और वहीं से मोहब्बत पैदा हो जाती है। अब आइए हम ये देखते हैं कि जब इंसानों से हमारी मोहब्बत का ये अंदाज है, ये तरीका है, ये रास्ता है, ये उसूल है, ये जाब्ता है, जिस जाब्ते और तरीके पर चल करके हम मोहब्बत पैदा कर सकते हैं, एक दूसरे के दिलों को जीत सकते हैं और एक दूसरे के दिलों को ले सकते हैं और दे सकते हैं, तो अल्लाह और उसके रसूल से हम कैसे मोहब्बत कर सकते हैं? अल्लाह तो हमारे पास है नहीं, है हमारे साथ चलते फिरते। आप ये कहेंगे लोगों से हमारा मेल जोल होता है, ताल्लुक होता है, रद्द होता है, जब्त होता है, बातचीत होती है, कलाम सलाम होता है, इसीलिए एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है। रसूल अल्लाह तो है नहीं जिंदा, है
रसूल सल्लल्लाहु जिस्मानी एतबार से चले गए, वफात पा गए, मगर आपका कलाम, आपकी हदीसें, आपकी रूहानियत जिंदा है। जिस तरीके से वो लोग जो हमसे कोसों दूर हैं, मगर उनकी किताबें, उनके नुस्खे, उनके खुदूत, उनके बयानात सुन करके अब उनसे मोहब्बत करते हैं, उनकी अदाकारी, उनके किरदार को देख करके, वीडियो में, ऑडियो में सुन करके हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उसी तरीके से हमारे पास अल्लाह और उसके रसूल की दी हुई दो अजीम शय, दो अजीम चीजें हैं, जिसके बारे में सैयदना हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, तरक्तु फीकुम शैएन लन तज़िलु बादहुमा किताब अल्लाह व सुन्नती वलन यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैया अल-हौस। ये बहकी के अंदर, हाकिम के अंदर और दीगर कुतुब अहादीस में भी हदीस मुबारक मौजूद है। आप अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजों को छोड़े जा रहा हूं, तरक्तु फीकुम शैएन, दो चीजें ऐसी छोड़ रहा हूं कि जिन दो चीजों को तुम पकड़ लोगे, ले लोगे, तो फिर तुम कभी भी गुमराह नहीं हो सकते। और एक बात याद रखो, वो दोनों चीजें भी जुदा नहीं हो सकती, वलन यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैया अल-हौस, यहां तक कि तुम हौज़े कौसर पर मुझसे मिलोगे। हौज़े कौसर और उसे महशर, वो तालाब, वो नहर जहां मैदान महशर में अपने प्यासी उम्मतियों को अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम अपने दस्ते अतहर से जामे कौसर वो पानी पिला रहे होंगे, जिसको जामे कौसर कहते हैं। यहां तक कि हमारी मुलाकात वहां होगी, यानी हौज़े कौसर पर मेरी मुलाकात उन्हीं लोगों से होगी, वही लोग मेरे हाथों से जामे कौसर पिएंगे, वही लोग जो प्यासे होंगे और पानी उन्हीं को नसीब होगा कौसर का, जो किताब को सुन्नत पर चल करके यहां तक आया होगा, यानी किताब को भी और सुन्नत को भी, दोनों को अपना हिर्ज़े जा बनाया होगा, दोनों को मजबूती के साथ थामे होगा, वही शख्स मेरे हाथों से जामे कौसर पिएगा, बसूरत दीगर दूसरा कोई नहीं होगा जो मेरे हाथों से जामे कौसर पिएगा। दूसरी रिवायात में आपने पहले बहुत सारी हदीसें सुन रखी है, जिसमें आप अलैहिस्सलाम कुछ लोगों को देखेंगे, उनकी पेशानियां चमक रही होगी, वो मेरी उम्मत के लोग दिखेंगे, वो आएंगे, आप बुलाएंगे, आने दीजिए, आने दीजिए, फरिश्ते भगाएंगे, धक्के देंगे, उन्हें हटा दो, उन्हें हटा रहे होंगे, अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम कहेंगे क्या माजरा है, क्यों हटा रहे हो? अल्लाहु अकबर, फरिश्ते जवाब देंगे, ऐ अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम, आप नहीं जानते, आपके बाद आपके दिल में, आपके दीन में, आपके शरीयत में, आपके तरीके में, आपके सुन्नतों में, आपके इस्लाम में आपने जो शरीयत लाई थी, उस शरीयत में इन्होंने बिदात, खुराफात और मनमानी आमाल पैदा कर दिए, इन्होंने आपके दीन की सूरत को मस्ख कर दिया, आपके तरीके को बदल दिया था, इन्होंने अपने नए नए तरीकों को ईजाद किया हुआ था। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये सुनते ही अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, सुहकन सुहकन लिमन गय्यर बादी, हटा दो इन बदबख्तों को जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन में तरह तरह की तब्दीलियां की, तरह तरह के ऐसे अमाल किए, तरह तरह के ऐसी हरकत किए, तरह तरह के ऐसे काम किए जिस काम की गुंजाइश मेरी सुन्नतों में नहीं थी, जिस काम की गुंजाइश मेरी शरीयत में नहीं थी, इन बदबख्तों को दूर हटा दो, इनकी यहां कोई जरूरत नहीं। अल्लाह अल्लाह जल्ल शानहु सुभानहु तआला, तेरी रहमतों का वास्ता है, उन बदबख्तों में हमारा शुमार ना फरमा। तो किताब और सुन्नत, ये दो चीजें हमारे पास, दो नुस्खे हैं, दो तरीके हैं, दो रास्ते, जिन रास्तों पर चल करके हम
अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को पा सकते हैं। हमारे पास कुरान है, हमारे पास नबी की हदीस है जी। नहीं यार, ये बात समझ में लगता है। अभी हमने मोहब्बत कैसे किया लोगों से? मोहब्बत किया नहीं किया, कैसे किया? कुछ लोग दूर हैं तब भी मोहब्बत किया, कुछ लोग करीब हैं तब भी मोहब्बत किया। क्यों किया? उनके अच्छे किरदार से, अच्छी बातों से, अच्छी गुफ्तगू से बराबर है कि ऐ मुसलमानों के बच्चों, ऐ बुजुर्गों, ऐ जवानों, ऐ औरतों, एक बात लिखो अपने जहन में, जब एक इंसान की अच्छी बात से, अच्छे बोल से तुम उसको अपना दिल दे सकते हो, उससे मोहब्बत कर सकते हो, मेरे रब की कसम, वमन अस्दक मिन अल्लाह कीला वमन अहसन मिन अल्लाह हदीसा, रब से अच्छी बात दुनिया में किसी की बात नहीं है, सबसे बेहतरीन बात अल्लाह की बात है, सबसे बेहतरीन बात रसूलुल्लाह की बात है। वमन अस्दक मिन अल्लाह कीला वमन अहसन मिन अल्लाह हदीसा, जब आपके सामने कोई सच बोल देता है आप उसके गिरवेदा हो जाते हैं कि नहीं, ये बंदा बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सच्चा है, अपने दिल में उसको जगह दे देते हो, अपने दिल में उसको जगह दे देते हो। क्यों? उसकी सच्चाई की वजह से। आप मुझे बतलाओ ऐ ईमान वालों, क्या अल्लाह से सच्ची बात किसी की हो सकती है? बोलो जोर से, नहीं हो सकती है। वमन अस्दक मिन अल्लाह कीला, सबसे सच्ची बात अल्लाह की है। तय मुसलमानों के नौजवानों, ऐ मुसलमानों की खवातीन, ऐ मुसलमानों की औरतों, मुसलमानों की बेटियों, मुसलमानों के बुजुर्गों, जरा मुझे बतलाओ, जब सबसे सच्ची बात मेरे रब की है, सबसे अच्छी बात मेरे रसूल की है, तो मेरे रसूल की बातों को सुन करके, मेरे रसूल की बातों को पढ़ करके, मेरे रब के कलाम को सुन करके, मेरे रब के कलाम को पढ़ करके मुझे ये बतलाओ, हमारे ईमान में ताजगी क्यों नहीं आएगी, हमारे ईमान में हैरत क्यों नहीं आएगी, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत हमारे दिलों में क्यों नहीं जागेगी? बताओ जोर से, जागेगी? जरूर जागेगी। लेकिन क्यों नहीं जागेगी है? इसलिए कि मैं जवाब नहीं मांगूंगा, जवाब मांग लिया तो शर्मिंदा हो जाएंगे, इसलिए मैं नहीं मांगूंगा, माफ कीजिए, मैं जवाब मांग लिया तो शर्मिंदा हो जाएंगे, इसलिए नहीं मांगूंगा। हर कोई अपने जमीर को जवाब दे उसे पूछ करके, क्या नमाज़े फजर किस किस ने पढ़ी है? मुझे मत बताओ, शर्मिंदा हो जाओ, क्योंकि मैं जानता हूं मुसलमानों की अक्सरियत इस वक्त बेनमाजी है, और उसके बाद कुछ ऐसे हैं जो एक दो वक्त की नमाजें पढ़ते, उसके बाद कुछ और तरक्की वाले लोग ऐसे हैं जो तीन वक्त के पढ़ते हैं। ये सब हमारे में है। मैं किसी मुनकिरी ने हदीस और किसी उन लोगों की बात नहीं कर रहा हूं जो तीन वक्त के नमाज के कायल है, पांच वक्त की नमाज के जो कायल है उसकी बात कर रहा हूं, माफ कीजिएगा। हर कोई देखता है, इस बात का इंकार नहीं है। कुछ ऐसे हैं जो तीन वक्त के, कुछ ऐसे हैं जो चार वक्त के, ज्यादा जिसको अल्लाह ताला ने जिस पर अपना कर्म किया है वो पांच वक्त के नमाजी, पांच वक्त के नमाजी। अब जरा अपने आप से पूछो, मर्द भी पूछे, औरत भी पूछे, जवान भी पूछे, बुजुर्ग भी पूछे, हर कोई अपने आप से पूछे, सलाते फजर किस किस ने अदा की है? ठीक है, अदा कर लिया, अल्लाह ताला हमें हमेशा तौफीक दे इस बात की, कभी हमसे सलाते फजर न छूटे, कोई नमाज न छूटे हमसे, क्योंकि हमारा ईमान ही वही है, नमाज ही ईमान है, नमाज ही ईमान है। ठीक है, उसके बाद अब अपने आप से पूछे, फजर की नमाज तो पढ़ लिए मियां साहब, मियां भाई, मगर ये बतलाइए सुबह से अब तक कितनी कितनी आयतों की तिलावतें की है हमने? अपने आप से पूछो, मुझे जवाब मत दो, मैं बार बार यही बात कह रहा हूं, अपने आप से पूछो, छोड़ दो जमीर को, जब अल्लाह का कलाम सबसे सच्चा है, उस सच्चाई को पढ़ करके, सुन करके हमारे ईमान में ताजगी, हरारत और कुमत और जला सकता है, तो फिर
टीवी नहीं है, देखता जाता है, देखता जाता है। क्यों? बोलता है ये टीवी का एंकर सच बोलता है, ये टीवी का एंकर सच बोलता है, ये यूट्यूबर सच खबरें सुनाता है, ये फेसबुकर ये करता है वो करता है, मगर मुझे पकड़ाओ। जब एक ऐसा इंसान जिसके ईमान का तुम्हें पता नहीं, जिसके अंदरूनी किरदार का तुम्हें पता नहीं, उसके चंद बोल जो सच्चाई पर मबनी है, उसके उस बोल को लेकर के तुमने अपना सब कुछ बगैर तोड़ के दे दिया, मुझे ये बतलाओ रब का कलाम सबसे सच्चा है, तुमने क्यों नहीं पढ़ा? क्यों नहीं पढ़ा? क्यों नहीं पढ़ा? जब नहीं पढ़ा तो फिर गया, खुद गया तुम्हारा बड़ा कढ़ा, समझे? खुद गया तुम्हारा पूरा बड़ा कढ़ा, छोटा नहीं, उसी गड़े में चले जाओगे। आज हम बात करते मोहब्बत की, यार मोहब्बत कैसे पैदा होगी जब तुम किसी से मिलोगे नहीं, तो तुम्हारे उससे मोहब्बत कैसे होगी यार? होगी जिससे मुलाकात ही नहीं होगी, बातचीत नहीं होगी, उसके बारे में जाना नहीं, पहचाना नहीं, उससे तुम कैसे मोहब्बत करोगे? नहीं करोगे। जब रब का कलाम तुम्हारे पास जिंदा मौजजा है, अरे मुसलमानों की अकल मारी गई। ये समझ में नहीं आया मुसलमानों को कि जिस जिस कौम ने मौजजे का इनकार किया या मौजजा देख करके उसे नजरअंदाज किया, उस कौम को तारीख बताती है कि अल्लाह ने सफ़े हस्ती से मिटा दिया। मिटाया नहीं मिटाया? मिटा दिया। कुरान बयान करता है। तो हम लोग क्या है? आप बतलाइए, बनी इसराइलियों को एक मर्तबा जो है इतना बड़ा मकाम दिया था अल्लाह ताला ने, इनकी फसल तुम अल आलमीन कह दिया कि सारी कायनात में तुम्हें हमने रुतबा अता किया है। हम किस मिट्टी के बने हैं मुझे ये बतलाइए? कोई आसमानी मिट्टी से बने हैं, सोने चांदी के बने हैं, जवाहिरात के बने हुए हैं है? कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हलाक नहीं करेगा, हमें बर्बाद नहीं करेगा। ये हमारी सूरतें इतनी अच्छी है कि देख करके बोला वाह मेरे बंदे, कोई बात नहीं छोड़ो, कोई बात नहीं, हम तेरी सूरत देख ले रहे काफी है। जब भी किसी कौम ने मौजजे का इनकार किया है या मौजजे से अपनी नजर को फेरा है या मौजजे को नजरअंदाज किया है, तब तब उस कौम को रब ने गालत किया है। याद रखो, गालत किया है। कुरान जिससे हमारे ईमान को जिला मिलेगा, हमारे ईमान को कुव्वत ताज़गी और हरारत मिलेगी। अगर हमने कुरान नहीं पढ़ा तो हमारा ईमान भी नंगा भूखा हो जाएगा, उसे कुछ भी नहीं मिलेगा। नबी की हदीसें नहीं पढ़ी तो फिर हमारे अंदर नबी की मोहब्बत भी है। और इसीलिए आज दुनिया में नबी की जब एक बात उठती है, नबी के बारे में कोई बोल बोलता है तो जज्बे मार करके कमेंट कर देते हैं फेसबुक में, हाँ हुर्मते रसूल पे जान भी कुर्बान है। ये कहना बहुत आसान है मेरे यार, बहुत आसान है, बहुत आसान है, मगर जब कुर्बान करने की बात आती है ना, तब ऐसी की तैसी होती है। सबसे लजीज तरीन चीज आपकी निगाह के सामने है, आप यहां तक ले आए हैं, यहां तक ले आए हैं। अब कोई कहे के ठहर जाओ ये सही नहीं है, क्या सही नहीं? इसमें हराम की आमेजिश है, या फिर कोई और बात कहे, या अल्लाह ने मना किया है, रसूल ने मना किया है, तो उस वक्त उसको यहां से निकाल लेना, वो असल बात है, वो बड़ी कुर्बानी। या उस वक्त जब मेरी ख्वाहिशात पर पानी फिरे, मेरी ख्वाहिशात और रब और रसूल की बात में तकरार हो जाए, उस वक्त अपनी जमा मर्दी का सबूत दें कि हाँ अब मैं हुर्मते रसूल में अपनी ख्वाहिश को कुर्बान कर रहा हूं। इस चीज का नाम मोहब्बत है, इस चीज का नाम वफा है, इस चीज का नाम वफा है। ये नहीं कि चलो बाद में देख लेंगे, कल समझ लेंगे। हमारे पास यही होता है, फिर भी हम रट लगाते हैं मोहब्बत रसूल पर, मेरी जान भी कुर्बान है। नहीं हो सकता यार, नहीं हो सकता। वो सब बोलना और करना दोनों में बड़ा फर्क है, कौल और अमल में जमीन और आसमान का फर्क है, मगर हम ये नहीं करते, हम ये नहीं करते। करके बताओ तब मालूम होगा कि मोहब्बत इस चीज का नाम है। अपनी ख्वाहिशात अपनी मर्जियात को अल्लाह रसूल के सामने दबा दो, जाने दो उसे भाग, तभी जवाब मर्दी है। कहना अलग
चीजें करना अलग चीज है। अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत, जब अल्लाह के कलाम को हम बगौर पढ़ेंगे, नबी की हदीसों को बगौर पढ़ेंगे, तब हमें मालूम होगा कि तब हमारे अंदर मोहब्बत पैदा होगी, नहीं तो कभी भी मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती। जब मुलाकात ही नहीं, बातचीत नहीं, तो मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती। और मोहब्बत कितनी होगी और सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे होगी, इतनी तो लॉजिकली बात समझ में आ गई मैं समझता हूं। अब आइए कि मोहब्बत सबसे पहले किससे होगी और इसकी मिकदार और क्वांटिटी क्या होगी। सबसे पहले मोहब्बत, अच्छा मोहब्बत किसी से तभी होती है जब हमारी कोई मदद थोड़ी सी कर देते हैं, ये भी जरा लॉजिक है, इसको समझ लेते हैं। हमारी जिंदगी में जो होता है उसको मोहब्बत, कोई अगर हमारी मदद कर देता है हमारी मुश्किल के वक्त, तो उससे भी बहुत ज्यादा खुश होते हैं। खुश किससे होते हैं, जिससे खुश होते हैं उससे मोहब्बत हो जाती है, कहीं ना कहीं उसके लिए हमारे दिलों में जगह हो जाती है, बन जाती है। कोई हमारी मदद आकर के करते मुश्किल के वक्त में साथ दे दे, वही रहे एरू हेरू नथू खेरू, अगर हमारा दुश्मन भी रहे मगर मुश्किल के वक्त वो आकर के साथ दे दे, तो उससे दुश्मनी खत्म हो जाती है, उससे मोहब्बत हो जाती है, अदावत नफरत सब खत्म हो जाती है। जब थोड़ी सी मदद में ये आ है, तो ऐ मुसलमानों, ऐ बुजुर्गों, ऐ जवानों, ऐ मर्दों, ऐ औरतों, ऐ बूढ़ों, ऐ बच्चों, मुझे ये बताओ, रात में जब सोते हो अल्लाहुम्मा दुआ पढ़ के सोते हो, क्या दुआ? अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया कह के सोते हो, और जो ये सांस लेते हो ना, जो सुबह पैदा होते हो और फिर दूसरी रात सोने के लिए जाते हो, उस वक्त तक तुम्हारी हिफाजत, तुम्हारी सियामत तुम्हें हर वो चीज मुहैया करता है जिसकी तुम्हें अशद जरूरत होती है। कोई एक बार थोड़े वक्त के लिए तुम्हें मदद करते हो, उससे तुम मोहब्बत करते हो, वो तुम्हारा दिल जीत लेता है, उसके तुम गिरवीदा हो जाते हो। मुझे ये बतलाओ कि 2400 घंटे तुम्हारी निगरानी करता है, हर आफतों से बचाता है, मुसीबतों से बचाता है, दुखों से बचाता है, हर तरह की चीजें तुम्हें अदा करता है, खाने की पीने की दवाइयां, सेहत पानी, सारी चीजें, बतलाओ उससे कितनी मोहब्बत होनी चाहिए। मालूम यह होता है कि सारी मोहब्बतों का हकीकी मुस्तहिक अगर कोई है तो वो कौन है? अल्लाह जल शानहु सुभानहु तआला, जो रब्बुल वदूद है, बंदों से बेपनाह मोहब्बत करता है, उसी के साथ हकीकी मोहब्बत का मुस्तहिक है, इसलिए उसका एक नाम अल वदूद है, वो बंदों से बेपनाह मोहब्बत करता है। अरे बंदों, जब तुमसे इतनी मोहब्बत करता है, वरना सोए सोए जब तुम्हारी एक रूह उधर फिरती है, उस रूह को उधर ही फिरा के अगर ले जाए और तुम यूं ही बिस्तर में पड़े रह जाओ, मर जाओ, खत्म हो जाओ, फना हो जाओ, तो अल्लाह का कुछ बिगड़ने वाला है? है? अरे इलेक्ट्रिक बोर्ड पे जाते हो स्विच डालने के लिए, कभी कभी तुम्हारा हाथ, तुम्हारी उंगलियां भीगी रहती है, अगर पकड़ लिया उसी में छपट छपट करके चले गए मछली की तरह, तो तुम्हें सही सलामत फिर से जिंदा सुबह ताजा दम करके उठा दिया। अब मुझे बतलाओ, जिनकी इतनी मदद है, जिनकी इतनी नेमतें हैं, जिनके इतने एहसानात हैं, जिनके इतने काम हैं, उससे कितनी मोहब्बत होनी चाहिए। वल्लदीन आमनु अशद हुब्बन लिल्लाह, मोमिन सबसे ज्यादा मोमिन सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह से करता है। और मोहब्बत का तकाजा क्या है? मोहब्बत का तकाजा ये है कि ये कहे कि आग में कूद जाओ तो कूद दे, है कि नहीं है? मोहब्बत का तकाजा क्या है?
یہ کہے کہ آگ کے دریا میں کود جاؤ تو کودتے ہیں. محبت کا یہ تقاضا ہے. مگر رب ایسا بولتا ہے کیا؟ نہیں بولتا ہے. رب کیا بولتا ہے؟ مجھ سے محبت کی ایک علامت یہ ہے کہ وقت فجر جب اذان ہوتی ہے الصلاۃ خیر من النوم. اے سونے والو جاگ جاؤ, تمہاری نیند کی اب کوئی حیثیت نہیں رہی. اب سب سے بڑی حیثیت اللہ کی پکار, اللہ کی ندا اور اللہ کی آواز کی ہے, جس میں الصلاۃ خیر من النوم, حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہہ کر کے جسے جو بلا رہا ہے, جس صدا کے ذریعے جس آواز کے ذریعے, اب اس آواز کی حیثیت ہے. ادھر لپکو, ادھر بھاگو, ادھر دوڑو. اس چیز کا نام محبت ہے. اس چیز کا نام محبت ہے. مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری محبت یہی ہے, یہاں سنتے تب تک بول دیتے برابر, بولے ہم ایسے ہی محبت کریں گے. مگر برابر میں کمی بیشی تب ہو جاتی ہے جب وقت آتا ہے. وقت آتا ہے تب نہیں اٹھ پاتے, سو جاتے. کیوں؟ محبت نہیں ہے. وہی اگر اپنے محبوب سے بات ہو رات میں اور کہے دیکھو بھیا مجھ سے بات کرنا ہے 3 بجے رات, مجھ سے بات کرنا ہے 3 بجے رات, بیٹا برابر وہ جو ہے الارم لگا کر کے اٹھے گا 3 بجے, اٹھے گا 3 بجے تو برابر برابر وہ کرے گا, کال کرے گا, کیونکہ اس کے محبوب نے کہا تیرے محبوب کی صدا ادھر سے آتی ہے, حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح. اب تمہیں محبت کے ثبوت کی ضرورت ہے کہ تمہاری محبت تمہارے سینوں میں اللہ رسول کی محبت کتنی ہے, اس محبت کا ثبوت دو. اسی وجہ سے رب کے رسول نے بیان فرمایا تھا قرۃ عینی فی الصلاۃ. اس سے محبت کرتے ہو, اس سے محبت کرتے ہو تو نمازوں کو ادا کیا کرو, زیادہ سے زیادہ سجدے کیا کرو. کیوں؟ میرے دل کو سرور اور آنکھوں کو نور اور آنکھوں کو ٹھنڈک تب ملتی ہے جب تم زیادہ نمازیں ادا کرتے ہو. اب محبت کا ثبوت دو. میرے آنکھوں کو ٹھنڈک, دل کو سرور, آنکھوں کو نور تب ملتا ہے جب تم نمازیں ادا کرو گے. مگر اے نبی کے چاہنے والوں, نبی سے محبت کرنے والوں, نبی کو اپنا دیوانہ, اپنا دیوانہ, نبی کا دیوانہ تصور کرنے والوں, گردانے والوں, ذرا دیکھو اپنی زندگی کو ٹٹولو کہ جہاں رب اور اس کے رسول کی محبت اور اس کی اطاعت کی بات آتی ہے وہاں آپ نے کیا یا نہیں کیا. اگر کیا ہے تو محبت ہے, نہیں کیا ہے تو محبت نہیں ہے. تو سب سے زیادہ محبت اللہ سے, اس کے بعد اس کے رسول سے. اور اللہ رسول کی محبت لازم ملزوم ہے. ولن يتفرق حتى يرد عليه الحوض. دونوں کی محبت, دونوں کی کتاب, دونوں کے بول, دونوں کے کلام الگ نہیں ہو سکتے, جدا نہیں ہو سکتے. اور یہی بات کلام مجید میں فرمایا قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم. اے نبی آپ کہہ دیجئے. کیا کہہ دیجئے؟ کہ اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو, ان کنتم تحبون اللہ, واقعی محبت کرتے ہو تو فتبعونی میری اطاعت کرو, میری اطاعت, میری فرما برداری. میں نے جو کہا جن چیزوں سے منع کر دیا, جس چیز کا حکم دے دیا, بلا کم و کاس, بلا سوچے سمجھے اس چیز کو بجا لاؤ. باپ تمہارا ایک بات کہے تم 100 بار سوچو گے, ماں تمہاری ایک بات کہے تم 100 بار سوچو گے, دادا تمہارا ایک بات کہے, دادی تمہاری ایک بات کہے, ٹیچر تمہارا ایک بات کہے, ساری دنیا ایک بات کہے, تم اس بات پر غور کر سکتے ہو تب بجا لا سکتے ہو. مگر میرے رب کی قسم ہے, میرے رب اور رسول کی بات ایسی ہے جس پر غور کیے بغیر, جسے سمجھے بغیر, جسے سوچے بغیر, جس پر تدبر کیے بغیر اس کے بجا لانا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ رب نے یہ بات کیوں کہی ہے, رسول نے یہ بات کیوں کہی ہے. اگر ہم نے یہ کیوں بھی کہہ دیا تو ہمارا ایمان دائرے شک میں آ گیا کہ اب ایمان اس کا ٹھیک ہے یا نہیں ہے.
سرے کا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. نعرے لگا لینا الگ بات ہے, شب برات میں حلوے پکا لینا الگ بات ہے, ارمن میں ناچ لینا الگ بات ہے, دیگر ایام میں کود لینا الگ بات ہے, ربیع الاول میں ڈنکے بجا لینا الگ بات ہے, جب سے جلوس کر لینا الگ بات ہے, لیکن الگ بات یہ ہے, اطاعت کی بات یہ ہے, محبت کی بات یہ ہے کہ رب کے رسول نے جو پیغام دیا ہے اسے سر آنکھوں پر رکھے, اسے بجا لائے, اس پر عمل پیرا ہو جائے. محبت اس چیز کا نام ہے. تم نعرے نہ لگاؤ, نعرے بازیاں نہ کرو, ڈنڈورا نہ پیٹو, ڈنکے نہ پیٹو, مگر تم اطاعت کرو. رات کی تنہائیوں میں رب کے رسول کی بات کو مانو, اس سنت پر عمل کرو. یہی وہ محبت ہے جس کا جس محبت کی مانگ اور ڈیمانڈ ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اب آپ بتلائیے, ہم دیکھیں اپنے آپ کو دوسرے کے گھر میں بعد میں دستک دیں گے, ہم اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم نے کن کن محاذ پر رب کے رسول کی اور رب کی فرما برداری کی ہے اور کن کن مواقع پر ہم نے پشے گشت ڈال دیا ہے. ہم اپنے آپ سے پوچھیں, دوسرے سے بعد میں پوچھیں گے, اپنے آپ سے پوچھیں. یہ مجرم بھی اس میں شامل ہے, یہ بھی پوچھے گا اپنے آپ سے, یہ بھی پوچھے گا. ہم میں سے ہر کوئی پوچھے, بعد میں فتویٰ لگائیں گے دوسرے کے اوپر کہ ہم نے کن کن محاذ پر اللہ رسول کی بات مانی ہے اور کن کن محاذ پر نہیں مانی ہے. تو سب سے زیادہ محبت کا مستحق اللہ تعالیٰ ہے, اس کے رسول ہے, اور دونوں کی محبت لازم ملزوم ہے, ضروری ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ میں صرف اللہ سے محبت کرتا ہوں تو نہیں چلے, کوئی یہ کہے کہ میں صرف رسول سے محبت کرتا ہوں تو نہیں, دونوں سے محبت چلے. دونوں سے محبت ضروری ہے. اور دونوں کی محبت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اس کی اطاعت کر کے, رب کے رسول کی اطاعت کر کے, فرما برداری کر کے. اگر اطاعت نہیں ہے تو محبت نہیں ہے. کیونکہ دنیا میں اب لاجک کی طرف آتے ہیں, ہم کسی سے محبت کرتے ہیں. ابھی میں نے شروع میں کہا کہ ہمارے کچھ نوجوان ایسے ہیں جو فلمی اسٹارز, فلمی اداکار جو ہیں, ایکٹرز جو ہیں, ایکٹریس جو ہیں, ان کی اداکاری کرتے ہیں. کیوں؟ ان کی اداکاری کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں, ہم اس سے محبت کرتے ہیں. اللہ اکبر. اے میرے جوانوں, اپنے آپ کو بچا لو ہلاکت سے. کیوں کیوں ابھی بتاؤں؟ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد عالیہ, المرء مع من احب, آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہوگا. اب اگر تم کسی فلمی ایکٹر اور ایکٹریس سے تم محبت کرتے ہو تو قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگے, جہنم میں بھی اسی کے ساتھ جاؤ گے, کیونکہ وہ تو جنت جانے والے ہیں. اگر ایمان لے آئے, توبہ کر لے تو الگ چیز ہے, مگر جس راستے پر وہ چلے ہیں اس راستے پر چل کے جنت نہیں جا سکتے. اس راستے پر جب وہ چل کے جنت نہیں جا سکتے تو اے جوان مردو, تم کیسے جا سکتے ہو؟ تم کیسے جا سکتے ہو؟ مجھے ہی بتا, نہیں جا سکتے ہو. اس لیے اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ. محبت کس سے کرو؟ اللہ رسول سے کرو. اطاعت جس سے محبت کی جاتی ہے, جس سے محبت کی جاتی ہے اس کے کردار کو اپنی زندگی میں اتارتے ہیں, اس کے کردار کو اپنی زندگی میں اتارتے ہیں, برابر اتارتے ہیں. ہر کوئی جانتا ہے جس سے محبت اگر کوئی کرتا ہے تو اس کی ایکٹنگ کرتا ہے یا اس کی اداکاریاں کرتا ہے, اس کے رنگ ڈھنگ اور چال چلن کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے, کرتا کہ نہیں کرتا. جب ہم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں رسول کی جو ادا ہے اس ادا کو اپنانا ہے, تب ہماری محبت کا ایک ثبوت ملے گا کہ واقعی ہم محبت کرتے ہیں, نہیں تو نہیں. صحابہ کرام علیہ الرضوان اللہ اور اس کے رسول سے کس طرح محبت کرتے تھے, تفسیر کا تو موقع نہیں ہے, باتیں بہت ہو گئی. لاجیکلی ایک دو حدیثوں کی بات کر دیں تاکہ بات مکمل رہے, کوئی یہ نہ کہے کہ خالی جو ہے دنیاوی مثالوں میں گھما پھرا کے چلے گئے, مگر مثالیں جو بھی آئی ہے حقیقت سے عالی اور خالی نہیں ہے الحمدللہ. مثالیں اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ بات کھل کر کے سمجھ میں آ جائے, مثالوں سے مثالیں دلیل نہیں ہوتی ہیں, مثالوں سے بات کو واضح کیا جاتا. دلیل تو اپنی جگہ پر عقلی نقلی قرآن سنت ہے ہی ہے, قرآن سنت ہے ہی ہے. نبی اور رسول سے محبت, والذین آمنوا اشد حبا للہ, اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت
उसके बाद रसूल से कितनी मोहब्बत है, ये अगर वाकया उठा लेते हैं तो हदीस मुबारक जो मुस्लिम शरीफ बुखारी शरीफ किताब ईमान में मौजूद है, जो बहुत मशहूर है, इसलिए मैं उन हदीसों को पूरे सनदों के साथ पढ़ने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्ब इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही व नासे। एक आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक के वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत न कर ले, यहाँ तक के सारी दुनिया से, सारी दुनिया में उसके करीब तरीन माँ बाप भाई बहन आल औलाद सबके सबसे ज्यादा। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्ब इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही व नासिहि। अपने माँ बाप से भी ज्यादा, अपने बाल बच्चों से भी ज्यादा, दुनिया कायनात से भी ज्यादा। हदीस तो बराबर सुनते हैं, दुनिया कायनात से भी ज्यादा, बाल बच्चों से भी ज्यादा, मगर ये बतलाइए मुझे, अब अपने आप से पूछिए, हदीसों को सरसरी तौर पर सुनना अलग चीज है और वक्त और मौके के हिसाब से मिला करके समझना ये अलग चीज है। अल्लाह ताला हमें समझने और अमल की तौफीक। हमारे बच्चे, हमारी बीवियां, हमारी बेटियां, हमारे माँ बाप पास मौके पर ऐसे अमल की दावत देते हैं जिसमें अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को ठेस पहुंचती है। सारी कायनात से ज्यादा मोहब्बत रसूलुल्लाह से। तकाजा क्या है, डिमांड क्या है, मांग क्या है? मांग ये है कि अगर बीवी के बोल अलग हैं, बच्चों की मांग अलग है, माँ बाप के मांग अलग है, सबकी अलग अलग फरमाइशें हैं, उन सबकी फरमाइशें रब और उसके रसूल की मोहब्बत को ठेस पहुंचाती है, तो अपनी तमाम रिश्तेदारों, अपने तमाम मानने वालों, अपने तमाम चहेतों की मांग को हम पशे पुश डाल देंगे, पांव तले रोक देंगे, जूतों के नोक पर रखेंगे और रब और उसके रसूल के अहकाम और उसकी मोहब्बत को सबसे ऊपर रखेंगे। इस बात का नाम है मोहब्बत सारी कायनात से बढ़कर, वरना बोल अलग, कौल अलग, अमल अलग, बात भी बिल्कुल अलग। बेसुध रहो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला, हदीस भी बहुत मशहूर है, मुस्लिम शरीफ के अंदर बुखारी के अंदर भी मौजूद है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हिशाम रजी अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि हम लोग एक दफा साथ में थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हजरत रसूलुल्लाह ने सैयदना हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला का दस्ते मुबारक पकड़ा हुआ था। कौन? अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहि सलाम ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला का हाथ पकड़ा हुआ था। जब मोहब्बत से कोई हाथ पकड़ता है ना तो दिल को बड़ा सुकून महसूस होता है, यहाँ तक कि अगर सिर पे भी कोई हाथ मोहब्बत से फेरता है तो जिस बच्चे के ऊपर फेरा जाता है उनसे पूछे कितना मजा आता है। महबूब कायनात ने अपने दस्ते अदहर से एक मुबारक हस्ती की मुबारक हथेली को पकड़ा हुआ है। ठंडक महसूस किया और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह लअंत अहब्ब इलैया मिन कुल्ली शैइन इल्ला मिन नफ्सी। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम, दुनिया कायनात में सबसे ज्यादा अजीज तरीन महबूब तरीन आप हैं मेरे नजदीक, सिवाय मेरी जान के, मेरी जान के सिवाय मेरी जान के सबसे ज्यादा महबूब आप हैं। जानते नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का ये कलाम मोहब्बतों से भरा सुना तो कहा, काल ला वल्लजी नफ्सी बियदिही, ऐ उमर, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम्हारी मोहब्बत एक तरफ, तुम्हारी मोहब्बत एक तरफ, अभी तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं। रब के साथ की कसम खा करके कहा कि जिसके हाथ में मेरी जान है अभी तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं।
क्या बात हुई, अभी ईमान मुकम्मल नहीं। हाँ अभी ईमान मुकम्मल नहीं। अच्छा, जब तक के तुम अपनी जान को भी मेरे ऊपर कुर्बान नहीं कर दो तब तक तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरते बहुत न्याय करके उन्होंने भी अल्लाह की कसम खाई और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब इस वक्त अलान इस वक्त मेरी जान से भी ज्यादा महबूब अजीज तरीन आप हैं, मेरे नसीब सबसे ज्यादा मोहब्बत में आपसे कर दी। आपके एक इशारे पर मैं अपना अपनी जान भी कुर्बान कर दूंगा, अपनी गर्दन भी कटा दूंगा। यही वजह है कि सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान ने एक इशारे पर, नबी के एक इशारे पर, नबी की एक अदा पर, नबी के एक पुकार पर मैदान क़ताल और जिहाद में एक एक सहाबी ने सात आठ चार चार बच्चों को कत्ल करवा दिया। एक एक सहाबी उछलते हुए मैदान कारज़ार की तरफ जो है चलती रही और अपने ईमान का सबूत दिया और अपने बच्चों को मैदान जंग में कटवा दिया। यही वजह थी और यही वो ईमानी सबूत थी, यही वो मोहब्बत की दलील थी जो उन्होंने मनवाया और रब को राजी किया। तब जाकर के रब ने कहा रज़ी अल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु, मेरे यारों हम ये कहें कि सहाबा के नाम का हम दम भरें, हम ये कहें कि सहाबा की तरह हम उछल करके कूद करके नबी के नाम पर हम झूम जाए, और ये कहें झूमते हुए कि सबसे ज्यादा नबी से हम मोहब्बत करने वाले नहीं, पहले तुम नबी के फरमान पर अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करो, उस पर छुरी चला दो और उसे कुचल लो, तब तुम्हारी मोहब्बत का ये सबूत बराबर होगा। नहीं तो तुम्हारे बोल अपनी जगह पर है, तुम्हारा अमल अपनी जगह पर है। मोहब्बत का ये मतलब है, मोहब्बत का ये मतलब है, हम कुर्बानियां देते ये कहते हैं कि हमारे सब कुछ अल्लाह तुम्हारे को दे, सारी इबादत है। वहां भी यही चीज है, मोहब्बत असल चीज है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कमाल मोहब्बत भी उम्मत अदा किया, औलाद की मोहब्बत इतनी शदीद थी जो हर कोई जानता है। एक ही बेटा था उसका, खूबसूरत खूबरू, कितना चहीता था। उस उम्र में एक बार सिर्फ ख्वाब में ये बात बताई गई, चूंकि नबियों का ख्वाब वही इलाही हुआ करता है, और ख्वाब में ये कहा, उस बात को पूरा करने के लिए फौरन बाप बेटे हासिल हो गए। वहां भी मोहब्बत का सबूत था। अब ये हमारे ऊपर है कि हम नबी की मोहब्बत किस अंदाज में लेते हैं, उसे साबित किस अंदाज में करते हैं। 8 बजे आजान है, किस अंदाज में हम नबी की मोहब्बत का सबूत देते हैं, ये हमारे ऊपर मुनहसर है। और फिर जब हम नबी से मोहब्बत करेंगे तो कयामत के दिन यकीनन हम नबी के साथ जरूर होंगे। हजरत उम्मुल मोमिनीन सिद्दीका कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती है कि एक दफा नबी मुहतशम अलैहिस्सलाम के पास एक आदमी आया, एक आदमी आया तड़पते हुए आया। कैसे आया? तड़पते हुए। हम नबी की हदीस सुन रहे हैं, नबी से मोहब्बत करना है, नबी की हदीसों से मोहब्बत करो। मन अहब्बा सुन्नती फकत अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मअया फिल जन्ना, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत किया। अब हम में से हर कोई देखे हमने नबी की सुन्नत से कितना मोहब्बत किया है, नबी की सुन्नत पर कितना अमल किया है। जिसने नबी की सुन्नत पर अमल किया उसने नबी से मोहब्बत किया, और जिसने नबी से मोहब्बत किया वो नबी के साथ कयामत के दिन होगा। जअलना अल्लाह मिनहुम जमीअ, अल्लाह ताला हम सबको उन्हीं खुश नसीबों में शामिल फरमा दे। एक मिनट का वक्त लेता हूँ। फरमाया कि एक आदमी आया उछलते हुए, या रसूल अल्लाह का क्या बात है? कहा कि मैं बहुत बेचैन हो जाता हूँ जब आपकी याद आती है, महबूब की याद आती है तड़प जाता हूँ, एकदम अजीब गरीब मैं तड़प जाता हूँ, मैं रह नहीं पाता हूँ आपकी याद आती है, आपकी याद आती है मैं भागे भागे आ जाता हूँ अल्लाह के रसूल शास्त्र, मगर मुझे एक डर है मैं क्या करूं। मुझे उस वक्त ये भी याद आता है कि जब आपकी मौत हो जाएगी मेरी मौत हो जाएगी, दुनिया में हमें एक दूसरे को देख लेते हैं, भागते हुए मैं आपके हुजरे पुरनवार की तरफ आता हूँ, आपके पुरौनक चेहरे पुरनवार की जियारत करता हूँ, मुझे तसल्ली हो जाती है। मगर अल्लाह के प्यारे हबीब मुझे ये बतलाइए कि जब आपकी वफात हो जाएगी, आपकी मौत हो जाएगी, आप चले जाएंगे इस दुनिया से और मैं भी चला जाऊंगा, उस वक्त क्या होगा?
नबी अकरम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ुबान मुबारक को मुस्कित खामोश किए हुए हैं, वही इलाही के इंतजार में है। अब जवाब क्या दे? एक मुहिब मोहब्बत करने वाले ने सवाल किया है, अल्लाहु अकबर, नबी करीम अलैहिस्सलाम खामोश है। आसमान से पैगाम लेकर जिब्रील आता है, वमन युति अल्लाह व रसूलहु फौलाइका मअल लदीन वमन युति अर-रसूल फौलाइका मअल लदीन अनअम अल्लाह अलैहिम मिन अन-नबियीन वस-सिद्दीकीन वश-शुहदा वस-सालिहीन वहसुन उलाइका रफीका। अल्लाहु अकबर, अल्लाह ने अर्श से यह पैगाम भेजा, ऐ वो लोगो सुनो जो नबी से मोहब्बत करते हो, वो नबी की इताअत करता है, जो नबी की इताअत करता है, जो रसूल की इताअत करता है, कयामत के दिन वो रसूल के साथ होगा। मन युतिअल रसूल फौलाइका मअल लदीन अनअम अल्लाहु अलैहिम, जो रसूल की इताअत करता है वो उनके साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम किया है, नबियों के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शुहदा के साथ। और रब ताला ने ये कहा सच्चे लोगों के साथ, शहीदों के साथ, नबियों के साथ होगा, और ये उनका बेहतरीन साथी, बेहतरीन रफीक और बेहतरीन दोस्त होगा। खुलासा कलाम ये कि अगर हम चाहते हैं कि कल कयामत के दिन हमें नबी की रिफाकत मयसर होगी, हम ये चाहते हैं कि हमारे दिल में नबी की मोहब्बत जाग उठे, नबी की मोहब्बत रहे, तो नबी की इताअत कीजिए, अल्लाह रसूल की इताअत कीजिए, अपने आमाल को बचाइए। अल्लाह जल्ल शानहु सुभान तआला से दुआ है कि मौलाए करीम हम जैसे गुनहगार और निकम्मा और ना अहलों में वो बसात वो ताकत नहीं, मगर तू हमें तौफीक दे कि हम तेरे मोहब्बत अपने सीनों में बसाएं, तेरे रसूल की मोहब्बत तेरी और तेरे रसूल की इताअत के जरिए मुकम्मल करें। पाक परवरदिगार कल क़यामत के दिन हमें नबियों के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शुहदा के साथ साथ फरमा, अता फरमा। अल्लाह ताला हम गुनहगारों को तो माफ़ फरमा। आमीन तकब्बल या रब्बल आलमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।